हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, जय जगन्नाथ। केमती अच्छा आपण मैंने समस्ते भलरे थे, आम भी भलरे अच्छु। आज हूँ शनिवार। टाइम टेबल तो जाना ना केबे वीडियो भी छाड़ी, बहुत सारा वीडियो रही जाइए मु अपलोड कर पारुनी। तो आज मु करुच्ची मुड़ा शाग। आज कर मुड़ा शाग जो बेसर देकर मूंगफली बादाम बेसर देकर जो रांधती सेमती मु रांधि आपको देखेबी। यहाँ फास्ट टाइम मु रांधुची, आगे मु बिल्कुल भी रांधि नी, बहुत टेस्टी भी लगे। तो फ्रेंड्स देखो तो टेस्टी टेस्टी मुला शाग ही गलानी रेडी। आउटे मिक्स भेज तरकारी आमर बहु घर आसी तो तापने पठे तापर चना शाग आ मुला भाजी देछि मसला देकिना। तो बाय बाय, रखुची, नेक्स्ट वीडियो रे देखा।